दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा इस प्लास्टिक की बोरी को काट के उसमें अपने बुक रखने लगता है। तभी वहाँ पर आदमी आ जाता है और इसका मजाक उड़ाने लगता है क्योंकि उसके पास स्कूल की बैग नहीं होती है, मगर उस आदमी के बेटे के पास तो स्कूल की बैग होती है। तो ये लड़का वहाँ से जाता है और ये सभी बात अपनी बूढ़ी माँ को बता देता है। तो ये अपने पोते की बात सुन के उसके लिए लकड़ी से कुछ बनाने लगती है। दोस्तों यहाँ पर क्या बन रहा है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। वैसे अगर आपको पता चल गया है कि यहाँ पर बूढ़ी माँ क्या बना रही है तो देर किस बात की, जल्दी से कमेंट में बताओ और कमेंट में अपना नाम भी बताना मत भूलिएगा और कमेंट करते समय लाइक और सब्सक्राइब का बटन भी दबा देना। दोस्तों अब समझ आया कि ये बूढ़ी माँ अपनी पोती के लिए लकड़ी से स्कूल की बैग बना रही थी।